खांसी ने आपकी ज़िंदगी आसान बना दी है, सांस लेने में दुश्वारी होती है। ये 3 दवाएं आपकी परेशानी दूर करेंगी। सबसे पहले दवाई आती है ऑर्सैनिक एल्प, दमा के अटैक में फौरी तौर पर आराम देती है। उसके बाद दवाई आती है एंटीमोनियम टॉर्क, खांसी के साथ बलगम हो तो ये बहुत ही मुफीद है। इसके बाद आखिरी दवाई आती है स्पोंजिया। स्पोंजिया खुश्क खांसी में बहुत मुफीद है। दमा का इलाज मुमकिन है। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।